नमस्कार, आप देख रहे हैं बिहार खबर 24। ये देखिए हमारे पीछे आप देख रहे हैं एक गाड़ी दिखाई दे रहा है सफेद कलर। यहाँ माननीय मुख्यमंत्री जी का फोटो पिक्चर लगा हुआ है, दिखा सकते हैं। यहाँ मोबाइल पशु चिकित्सा इकाई, ये क्या गाड़ी है और सर से हम पूछेंगे इससे क्या होता है। पशु का जो इलाज होता है, फ्री में इलाज होता है। ये दिखाइए, हम आपको दिखाते हैं, अंदर ले चलते हैं। ये गाड़ी गाँव गाँव में घूम रही है। ये गाड़ी सरकारी जो पशु का जो भी इलाज है, बुखार लग गया, सर्दी खांसी, जो पशु का इलाज होता है फ्री में। सर है कुछ घूमते हैं, हम उनसे बात करेंगे तो ये क्या क्या कथी होता है। चलिए हम बात करते हैं। सर कुछ बोलिएगा, ये गाड़ी गाँव में सर घूम रहा है, ये एक फ्री सेवा है। देखिए इसमें है कि आपको गाय के अगर मेसी ब्लॉक में गाय है, ये गाड़ी है जी, ब्लॉक से मतलब आता है जी सर। प्रत्येक दिन 2 गांव मिलती है जी जी। और बीच में जैसे आपके गाय की कोई समस्या हो गया है जी, जैसे जल गए हो, चाहे कोई भी बुखार हो गया, ठंडा लग गया है, गाय आपकी बैठ गई है, उठ नहीं रही है, जो भी इमरजेंसी सेवा है आप 1962 पे कॉल कीजिए जी। 1962 ये फ्री सेवा है सर, सेवा है, कोई इसमें शुल्क नहीं लगता है। तो माननीय मुख्यमंत्री के माननीय द्वारा से हाँ, गाय के पूरा पशु का ही खाली इलाज होता है कि नहीं? अच्छा है, करवाना चाहिए कुछ किसान के। हाँ, अभी तो सब कोई जो लोग आए हुए थे, तो जो भी दिक्कत था, कीड़ा कटवा हो चाहे जो भी परेशानी हो, सब कोई क्या कर ही रहे हैं। अभी वो पारी का है, घाव है, उसको देखने जा ही रहे हैं। देख रहे हैं, आप बात करते हैं कि नहीं। चलिए, ये सर थे पशु का जो इलाज दवाई देते हैं, उनसे हम क्या बात की है आप सुनवे की। देखिए यही गाड़ी है जो घूम रहा है, फ्री इलाज हो रहा है। पशु का जैसा भी तबीयत खराब होगी, गिर गया हो, लोथलांगर हो, ये सब मैंने हो जाए आपको हम दिखा रहे हैं। यही गाड़ी जो घूम रहा है गाँव गाँव में, ये माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा ये घूमा जा रहा है गाड़ी। हमारे अगर वीडियो देख रहे हैं आपको कैसा, एक हम किसान के दूरा पर रुके हुए हैं, दिखाइए, हम आपको दिखा देते हैं। ये डॉक्टर साहब जो इलाज कर रहे हैं, घाव हो गया है, एक पशु का जो घाव हो गया इलाज कर रहे हैं। दिखाइए, थोड़ा दिखाइए, कति हो गया सर, इसको घाव हो गया है का? उसी को इसको बैंडेज मार करके बीटाडीन से जी जी साफ कर दे रहे हैं। साफ करने ठीक हो जाएगी ना? बहाइए का घाव के? नहीं, इसमें ज्यादा पस नहीं है। हाँ हाँ, माने दवाई दे दीजिएगा तो ठीक हो जाएगी ना? इंजेक्शन भी दे देंगे। अपने के गाय बा चाची घाव हो गया है कि ना? तो डॉक्टर साहब इलाज कर रहे हैं, पैसे से मांग रहे हैं का? फ्री में इलाज है गाय के, कुछ भी हो जाए ना, सर्दी खांसी बुखार जो हो जाए पूरा फ्री में इलाज करते हैं। तो खुश बारी ना अपने सरकार से फ्री में इलाज करेगा अपने के, ठीक होइहन तब ना खुश रहम। अने इलाज करे ठीक होबे करी अपने के चाची। हाँ, सरकार से खुश बारी ना, काम उम करे वाला सरकार बहुत सब खुश बारी जे लोग के घर उजार के बिक देई वारन। सरकारी जमीन में हम तो उजाड़बे कर, सरकार के जमीन खाली करबे ना करम। जेकरा न रहते कहां जतई, सरकार दी बना के सरकार लोग। हाँ, सरकार का नाम से हमारी जमीन खाली करे लोग। कोटा देई बारी 1100 रुपया देई बारी खाएला। हाँ, यही ठंडा में बिक देम तो सब कल गरीब तक पड़ जाई। सरकार कहे हम बना के दे बारी, हमारे जो जमीन बा खाली करेला, समझ ली। तो जब वो इतना होई तो लोग अपने हट जाई। सरकार बहुत कुछ दे देलक, राशन थी दे, राशन 5 किलो देते बा, 11 वृद्धा पेंशन मिलते बा, अपने के बीच बनाई दे, रोड बनाई दे, बिजली मिलते बा, सब माने। अच्छा, ये सब काम से खुश बारी है। पशु से जो इलाज ठंडी के दिन में बहुत लोग परेशान हुए किसबा। हाँ, अच्छा हो जाए के तुम डॉक्टर साहब कहे वाला बोलू अच्छा हो जाए, पैसा वैसा ना डॉक्टर साहब मंगाई बारा पूरा फ्री सेवा कि ना? झूठ काहे बोलू। चलिए, अब ये किसान के दूरा पड़ते हैं, उनसे क्या कुछ बात किए हैं, डॉक्टर साहब से भी बात किए हैं। अगर हमारे वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में